हे गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। सो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे टॉप 5 कफ सिरप इन इंडिया। जो इंडिया के 5 बेस्ट कफ सिरप को आज की वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। कौन कौन से हो सकते हैं, सभी के नाम लगभग आप लोग जानते होंगे। उन्हीं में से मैंने छाट कर दिया है आपके लिए। काफ़ी स्पेशल ये कफ सिरप होंगे। 100% ये यूज़ होगी आपके कफ में, या फिर सूखी खांसी हो रखी है, ड्राई कफ हो रखा है, तो इसमें बहुत ही अच्छा रिस्पांस देखने को मिलेगा। बाकी गाइस, वीडियो पे पहली बार विजिट किया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, और चैनल पे पहली बार विजिट किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए, नंबर 1 पे गाइस है कोरेक्स DX। अब सभी लोगों ने कोरेक्स DX का नाम सुना होगा। कोरेक्स DX में क्लोरफेनिरामिन मैलिएट और डेक्स्ट्रोमेथामोफन हाइड्रोब्रोमाइड होता है। ये क्या काम करता है? ड्राई कफ में काम करता है, यानी कि आपको सूखी खांसी केवल आ रही है तो उसमें काम करेगा। अब जो क्लोरफेनिरामिन मैलिएट होता है, ये एक एंटी एलर्जिक है, जो क्या करता है कि केमिकल मैसेंजर हिस्टामिन होता है हमारे शरीर में, उसके प्रभाव को रोककर एलर्जी से जुड़ी खांसी को ये क्या करता है? कम कर देता है। और डेक्स्ट्रोमेथामोफन हाइड्रोब्रोमाइड एक खांसी दबाने वाला तत्व है, जो हमारे मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करके खांसी से राहत देता है। और इसमें अल्कोहल भी मिला होता है 60% के आसपास, जिसकी वजह से क्या होता है कि बहुत सारे लोग इसका इस्तेमाल नशे में भी करते हैं, तो आप ऐसा मत करिएगा। बाकी अगर आपको कोरेक्स DX या जितने भी कफ सिरप मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, अगर ये आपको परचेज करना है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप इसको परचेज कर सकते हैं, और डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन पे आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। चलिए, सेकंड नंबर पे हम लोग आ जाएंगे बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में। देखिए, बेनाड्रिल कफ सिरप, इसमें डाइफेनहाइड्रामाइन मिला होता है, और ये बेनाड्रिल कफ सिरप क्या होता है? खांसी के इलाज में किया जाता है। जैसे मान लीजिए आपको एलर्जी हो रखी है, जैसे आपकी नाक बह रही है, नाक में जमा हो गया है, बहुत ज़्यादा छींक आ रही है, आँखों से पानी आ रहा है, जकड़न हो गई है गले में, या बलगम जो है जम गया है, तो ये नाक, विंड पाइप और लंग्स में से बलगम को भी क्या करता है? ये पतला करके बाहर निकाल देता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। तो ये बेनाड्रिल कफ सिरप है, बहुत ही बेस्ट कफ सिरप है मेरे हिसाब से बेनाड्रिल, क्योंकि मैंने भी इसको यूज किया है। आप भी यूज़ कर सकते हैं डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन पे। तीसरे नंबर पे आते हैं ग्लिंटस कफ सिरप। हर कोई जानता है ग्लिंटस कफ सिरप, छोटे से बड़े से लोग सभी लोगों ने देखा होगा। डेक्स्ट्रोमेथामोफन हाइड्रोब्रोमाइड क्लोरफेनिरामिन मैलिएट, उसमें ग्वेनफेंसन एंड अमोनियम क्लोराइड एक्स्ट्रा में मिला होता है, जबकि ये सेम जो है कोरेक्स DX का फॉर्मूला है, बट इसमें ग्वेफेंसिन और अमोनियम क्लोराइड मिला होता है। इसी वजह से इसका और भी यूज बढ़ जाता है। जैसे ये खांसी जुकाम के लिए तो यूज होता ही है, सूखी खांसी के लिए भी होता है, और आपको बहुत ही ज़्यादा एलर्जी हो रखी है या खांसी के लक्षणों के साथ साथ सर्दी, ब्रोंकाइटिस हो रखी है, तो उसमें भी ये यूज होता है ग्लिंटस कफ सिरप। इससे आपको चक्कर भी आ सकता है और नींद भी आ सकती है ग्लिंटस कफ सिरप। तो ये भी एक बेस्ट कफ सिरप है मेरे हिसाब से। सूखी खांसी के लिए, ब्रोंकाइटिस हो रखा है तो उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है, बहुत सारे लोग इस्तेमाल करते हैं इसका। चौथे नंबर पे है रैपिटस प्लस। मैक्लियोट्स बनाती है। आप जानते हैं कि मैक्लियोट्स जो कंपनी है वो बहुत ही पेटेंट्स दवाइयाँ बनाती है, बहुत ही अच्छी अच्छी दवाइयाँ बनाती है, जैसे ट्रेनेक्सा हो गया, ट्रेनेक्सा MF हो गया। ऐसे ही मैक्लियोट्स के बहुत सारे दवाइयाँ हैं मार्केट में अवेलेबल हैं। इसमें देखिए लिवोडोप्रोजीन होता है और क्लोरफेनिरामिन मैलिएट मिला होता है। ये जो क्लोरफेनिरामिन मैलिएट होता है और ड्रोप्रोपिजाइन होता है, ये सूखी खांसी में राहत देता है। ठीक है, शुगर फ्री भी होता है ये, इसमें विदाउट शुगर भी आता है और शुगर भी ऐड भी आता है। ठीक है, ये एक एंटी एलर्जिक है, जो केमिकल मैसेंजर हिस्टामाइन के प्रभाव को रोककर एलर्जी से जुड़ी खांसी की आपकी समस्या को कम कर देगा। अब देखिए, लिवो जो ड्रोप्रोपिजाइन है, ये खांसी दबाने वाला तत्व है ये भी, और ये क्या करता है कि जो आपका ब्रेन होता है, जिसमें ब्रेन में कहीं ना कहीं जो मतलब खांसी उत्पन्न कर रहा है गतिविधि, तो उसको ये जो है कम कर देता है, जिससे खांसी से हमें राहत मिलती है। तो ये भी बेस्ट है। 5वें नंबर पे है कोडी स्टार कफ सिरप। देखो, कोडी स्टार कफ सिरप एक कॉम्बिनेशन वाली दवा है, जिसमें कोडीन फॉस्फेट एंड क्लोरफेनिरामिन मिला होता है। इसका इस्तेमाल सूखी खांसी के लिए किया जाता है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे बंद नाक, मतलब नाक बना हो गई, बंद नाक, गले की जलन, छींक आना, आँखों से पानी आना या कंजेशन
या गले में इन्फेक्शन हो गया है, तो ऐसे लक्षणों में ये काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ही बेस्ट कफ सिरप है ये कोडीन। इसमें भी अल्कोहल की मात्रा पाई जाती है, इसकी वजह से आपको चक्कर और नींद की समस्या देखने को मिल सकती है। मैनकाइंड इसको मैन्युफैक्चर करती है, तो काफ़ी अच्छी कफ सिरप है। मैंने जितने भी कफ सिरप आपको बताए हैं, ये सारे कफ सिरप की जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आप जाकर इसको परचेज़ कर सकते हैं। बाकी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और कफ सिरप को हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे डॉक्टर को दिखाकर डॉक्टर की सलाह पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हुआ होगा, यही मैं आशा करता हूँ। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही। गुड बाय, हैव ए नाइस डे।